हेलो बच्चों, आज हम सीखेंगे टेस्टी फ्रूट्स के नाम एंड एनिमल्स के नाम हिंदी और इंग्लिश में। चलिए शुरू करते हैं। क्या आप रेडी हो? ये देखो बच्चों, ये है एप्पल। इसे हिंदी में सेब कहते हैं। यह खाने में मीठा, हेल्दी और लाल कलर का होता है। ये है मैंगो। मैंगो को हिंदी में आम कहते हैं। इसे फलों का राजा कहते हैं। यह खाने में बहुत ही मीठा और स्वादिष्ट लगता है। ये है बनाना। बनाना को हिंदी में केला कहते हैं। केला खाने से हमें ऊर्जा मिलती है और यह बंदरों को बहुत पसंद आता है। ये है ऑरेंज। ऑरेंज को हिंदी में संतरा कहते हैं। इसमें विटामिन सी पाई जाती है और यह हमें बीमारियों से बचाता है। यह ग्रेप्स है। ग्रेप्स को हिंदी में अंगूर कहते हैं। यह छोटे छोटे गोल फल होते हैं। बच्चों को ये बहुत पसंद आते हैं। यह पाइनएप्पल है। पाइनएप्पल को हिंदी में अनानास कहते हैं। यह ऊपर से कांटेदार और अंदर से काफी रसदार होता है। यह वाटरमेलन है। इसको हिंदी में तरबूज कहते हैं। इसमें बहुत सारा पानी होता है। यह गर्मियों में शरीर को ठंडा रखता है। यह मस्कमेलन है। इसको हिंदी में खरबूजा कहते हैं। इस फल को खाने से ताजगी मिलती है। यह बहुत ही मीठा फल होता है। यह स्ट्रॉबेरी है और इसे हिंदी में स्ट्रॉबेरी ही कहते हैं। यह लाल और मीठी होती है। यह बच्चों को बहुत पसंद आती है। यह पियर है। इसको हिंदी में नाशपाती कहते हैं। यह खाने में नरम और मीठी होती है। यह सेहत के लिए अच्छी होती है। यह पीच है। पीच को हिंदी में आड़ू कहते हैं। यह हल्के गुलाबी रंग का फल होता है और यह खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होता है। यह चेरी है। इसे हिंदी में चेरी ही कहते हैं। यह छोटी छोटी लाल होती है और इसे केक की सजावट में काम में लेते हैं। यह कीवी है और इसे हिंदी में कीवी ही कहते हैं। यह बाहर से भूरी और अंदर से हरी होती है। यह बहुत ही हेल्दी फल होता है। यह कोकोनट है। कोकोनट को हिंदी में नारियल कहते हैं। नारियल में ठंडा पानी होता है। नारियल हमें ताजगी देता है। यह लेमन है। लेमन को हिंदी में नींबू कहते हैं। यह खाने में खट्टा होता है। इससे स्वादिष्ट शरबत बनता है। यह कस्टर्ड एप्पल है। इसे हिंदी में सीताफल कहते हैं। सीताफल खाने में बहुत मीठा होता है। इसके बीज काले होते हैं। यह पपाया है। पपाया को हिंदी में पपीता कहते हैं। यह पेट के लिए अच्छा होता है और पाचन में मदद करता है। यह फिग है। फिग को हिंदी में अंजीर कहते हैं और यह सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। यह सूखा और ताज़ा दोनों मिलता है। यह लीची है और लीची को हिंदी में लीची कहते हैं। यह मीठी और रसदार होती है और यह गर्मियों में मिलती है। यह पोमेग्रेनेट है और इसे हिंदी में अनार कहते हैं। इसके दाने छोटे छोटे लाल होते हैं। यह खून बढ़ाने में बहुत मदद करते हैं। तो बच्चों, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय। हेलो बच्चों, आज हम चलते हैं जंगल की प्यारी सी दुनिया में और सीखेंगे 25 नए जानवरों के नाम। चलिए शुरू करते हैं। ये है लोइन। लोइन को हिंदी में शेर कहते हैं और ये जंगल का राजा होता है।
ये है टाइगर। टाइगर को हिंदी में बाघ कहते हैं और ये बहुत तेज दौड़ता है। ये है एलिफेंट। एलिफेंट को हिंदी में हाथी बोलते हैं और ये बहुत बड़ा और समझदार होता है। ये है बेर। बेर को हिंदी में भालू कहते हैं। भालू को शहद खाना बहुत पसंद है। ये है जेब्रा। जेब्रा को हिंदी में जेब्रा कहते हैं और इसके शरीर पर काली सफ़ेद धारियाँ होती हैं। ये है मंकी। मंकी को हिंदी में बंदर कहते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा शरारती होता है। ये है डियर। डियर को हिंदी में हिरण कहते हैं। हिरण बहुत ही सुंदर और तेज होता है। ये है रैबिट। रैबिट को हिंदी में खरगोश कहते हैं। खरगोश देखने में बहुत सुंदर होता है। ये है जिराफ। जिराफ को हिंदी में जिराफ कहते हैं। जिराफ की गर्दन बहुत लंबी होती है। ये है फॉक्स। फॉक्स को हिंदी में लोमड़ी कहते हैं। लोमड़ी बहुत ही चालाक होती है। ये है काऊ। काऊ को हिंदी में गाय कहते हैं और गाय हमें दूध देती है। ये है डॉग। डॉग को हिंदी में कुत्ता कहते हैं और कुत्ता हमारा सबसे अच्छा दोस्त है। ये है कैट। कैट को हिंदी में बिल्ली कहते हैं। बिल्ली बहुत चंचल होती है और इसे दूध पीना बहुत पसंद है। ये है हॉर्स। हॉर्स को हिंदी में घोड़ा कहते हैं और यह बहुत तेज दौड़ता है। ये है शिप। शिप को हिंदी में भेड़ कहते हैं और यह हमें ऊन देती है। ये है गोट। गोट को हिंदी में बकरी कहते हैं और ये हरी पत्तियाँ खाती है। ये है कैमल। कैमल को हिंदी में ऊँट कहते हैं। ऊँट रेगिस्तान का जहाज कहलाता है। ये है पिग। पिग को हिंदी में सूअर कहते हैं और इसे कीचड़ में खेलना बहुत पसंद है। यह पांडा है। पांडा को हिंदी में पांडा कहते हैं और इसे बांस खाना बहुत पसंद है और यह बहुत प्यारा होता है। ये है डंकी। डंकी को हिंदी में गधा कहते हैं और यह भारी सामान उठाने में मदद करता है। यह बहुत मेहनती होता है। बच्चों ये देखो, ये है कंगारू। इसे हिंदी में कंगारू कहते हैं। यह अपने बच्चों को थैली में रखता है और बहुत ऊंची दौड़ लगाता है। ये है बच्चों बफेलो। बफेलो को हिंदी में भैंस कहते हैं। यह हमें दूध देती है और बहुत ही ताकतवर जानवर है। यह है बच्चों फ्रॉग। फ्रॉग को हिंदी में मेंढक कहते हैं। यह पानी में रहता है, कीड़े मकोड़े खाता है और टर टर करता है। यह है बच्चों क्रोकोडाइल। इसे हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। यह पानी और ज़मीन दोनों पर रहता है। यह बहुत ही ताकतवर जानवर है। यह है बच्चों फिश। फिश को हिंदी में मछली कहते हैं। यह पानी में रहती है। इसे तैरना बहुत पसंद है। बच्चों आज हमने सीखा है 25 एनिमल्स यानी कि जानवरों के नाम। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया सीखेंगे।